और यहाँ हमारे फ्रेंड्स भी आए, उनको ऊपर जाना है, आप देख भी सकते हो वो कहाँ पर है। तो हम यहाँ पर आज आए हैं, हमारा जो प्लान था वो वाटरफॉल के पास था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वाटरफॉल को इस वक्त पानी नहीं। अगर आप यहाँ पर ट्रैकिंग के लिए आओगे तो वहाँ पर आगे में एक साइड आप देख सकते हो, वहाँ जो टॉप में है तो काफ़ी अच्छा लग रहा है वहाँ पर जाने को। लेकिन अगर आप आना चाहते हो यहाँ पर जो लाम साइड में है तो आपको एक दिन तो लग जाएगा वहाँ पर जाने के लिए। फिर आप वहाँ पर रेस्ट भी कर सकते हो, काफ़ी अच्छा ब्यूटीफुल नज़ारा है वहाँ पर देखने को मिलेगा। दिस इज़ रियली एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी। हमें आप यहाँ पर आ सकते हो, आप देख सकते हो हमारी दोस्त इस वक्त कहाँ है, तो इन्होंने फाइनली स्टार्ट किया है जो हमारी यहाँ पर पार्टी होने वाली है। तो हम यहाँ पर थोड़ी पार्टी भी करेंगे, उसके बाद हमारा प्लान है कि हम थोड़ा एंजॉय भी करेंगे। यहाँ पर पानी बहुत ही खूबसूरत है, तो इसके बाद हम यहाँ से निकलेंगे। आज हमारी ट्रिप जो थी वो यहीं तक थी और हम पहुँच गए यहाँ पर। लेकिन यहाँ पर बहुत ही खूबसूरत नज़ारा है, बहुत ही मतलब जब आप घर से निकलते हो तो आप ये चीज़ एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हमें कहाँ जाना होगा, वहाँ पर मौसम कैसा होगा, वहाँ पर माहौल कैसा होगा, वहाँ पर नज़ारा कैसा होगा। फाइनली हम पहुँच गए और हम यहाँ पर थोड़ा रेस्ट करेंगे, इसके बाद थोड़ा जो हमारी पार्टी होनी
त्राल आना है, त्राल के बाद आपको आरीपर रोड के साथ जाना है। आरीपर रोड के आगे आपको राइट साइड में मिलेगा जो लाम का रास्ता आता है। तो लाम इस साइड के आगे आपको फिर आगे बहुत जाना है, फिर आपको जो कच्चा रास्ता आपको आगे मिलेगा। तो लेकिन अगर आप बाइक पर आओगे तो थोड़ा ऊपर आपको मिलेगा उस आने के लिए, तो रास्ता थोड़ा बाइक के लिए सूटेबल है। तो फाइनली हम पहुंच गए। उसके बाद आपको आना है जो यहाँ पर आप देख भी सकते हो, मैं आपको दिखा भी सकता हूँ जो मेरे पास ये इस वक्त ये पहाड़ है। आपको इसी बॉटम के साइड में आना है, उसके बाद आप पहुँच सकते हो यहाँ पर।